हाय फ्रेंड्स, अपने यूट्यूब चैनल डॉक्टर प्लस में आप सबको स्वागत है। इस चैनल में जुड़े रहने के लिए आप सबको धन्यवाद। आज मैं इस वीडियो में बताने वाला हूँ, बहुत महत्वपूर्ण टॉपिक लेकर आया हूँ। दोस्तों, मेरे चैनल में जुड़े रहिएगा। इस वीडियो में बहुत कुछ बताने वाला हूँ। सर्दी, खांसी, गला में इन्फेक्शन, टॉन्सिल बढ़ा हुआ, खांसी नहीं ठीक हो रहा है, कैसे ठीक करें, इस वीडियो के अंत तक जुड़े रहिएगा। सबसे पहले बताएंगे सर्दी, खांसी और गला में इन्फेक्शन, टॉन्सिल बढ़ा हुआ हो, खांसी ठीक नहीं हो, गला में दर्द नहीं ठीक हो, गला बढ़ गया हो, टॉन्सिल बढ़ गया हो, तो हम कैसे क्या करेंगे। सबसे पहले उसको देंगे ब्रोजेडेक्स सिरप, क्लेवहम 625, मुंटीना एल टैबलेट, बेनोसाइड फोर्ड, पेंटेप डी। इसका खाने का तरीका, सबसे पहले पेंटेप डी को 1 कैप्सूल खाली पेट रोज खाएंगे और नाश्ता करके ब्रोजेडेक्स 7.5 ml 3 टाइम खाएंगे और एंटीबायोटिक के लिए हम 625 इसको 1 टैबलेट सुबह शाम खाएंगे। मोन्टीना एल टैबलेट एलर्जी की दवा है, 1 टैबलेट सुबह शाम खाएंगे। बेनोसाइड फोर्ड हुआ, इसको 1 टैबलेट रात की रात खाएंगे। पुराना से पुराना खांसी हो, पुराना से पुराना गला में इन्फेक्शन हो, टॉन्सिल बढ़ा हुआ हो, 5 दिन में राहत मिल जाएगा और बीमारी से आप लोग छुटकारा पा जाइएगा। धन्यवाद। ये मेरा वीडियो आप लोग को अच्छा लगा हो तो मेरे चैनल को डॉक्टर प्लस को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। बस आप लोग से यही कहना चाहते हैं। धन्यवाद। फिर अगली वीडियो मिलेंगे। थैंक यू, लव यू।